बहुत बढ़िया। तो आपका फेवरेट रेस्टोरेंट क्या था सर उस टाइम? उस समय सर क्या है, एक रोटी के साथ एक पकौड़ा बहुत बढ़िया बनता था, जहाँ हमारी सड़क जाती थी, शेरवुड कॉलेज था हमारा, तो आलू की सब्जी होती थी, उसमें रोटी बांध के हमको मिलती थी, बहुत अच्छा लगता था सर। उसको खाने के लिए हम लोग कभी कभी अपना बाउंड्री वॉल तोड़ करके भाग करके जाते थे वहाँ। एक एक दो दो आने में मिल जाती थी सर वो समय में। मैं बंक कर लेते थे सर। हाँ, बाउंड्री ब्रेक करना कोई बहुत ही मामूली बात थी हमारे लिए स्कूल में। पूछिए क्यों? जी, क्योंकि बगल में हमारा लेडीज स्कूल था, वहाँ तोड़ के भागते रहते थे।